हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। आज हम रिव्यू करेंगे टोरेक्स कफ सिरप का, यानी कि अलविदा खांसी। इसका इस्तेमाल सूखी खांसी और कफ खांसी दोनों के लिए किया जा सकता है। इसमें 4 तरह की दवाएं पाई जाती हैं जो कि काफ़ी इफ़ेक्टिव होती हैं। इसका 100 ml का पैक 138 रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर से प्राप्त किया जा सकता है। इसका इस्तेमाल सभी उम्र के लोग कर सकते हैं। 5-5 चम्मच सुबह, दोपहर और शाम इसका इस्तेमाल करने से काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा।